हाँ तो गाइस गोल्ड गोल्ड एक ऐसी चीज़ है जो काफ़ी महंगी बिकती है, तो हम सबको पता है। तो गाइस आज हम गोल्ड से रिलेटेड कोई गेम खेलने जा रहे हैं। इसका नाम है गोल्ड रश सिमुलेटर। मैं गलत बोल रहा था। गो टू ट्रेनिंग। सबसे पहले हमें ट्रेनिंग खेलनी पड़ेगी। जब तक लोडिंग होती है हमें गाइस हमें कहाँ पे जाना है। हमें सबसे पहले ये अपनी ट्रक चलाना पड़ेगा। चलो भाई आगे को चल जल्दी। हमें इस जगह जाना है। क्या करना है? ओ भाई कैसे करना है? गाइस इस एलिवेटर को चलाने में मतलब इस कंस्ट्रक्शन वाली चीज़ को चलाने में मुझे काफ़ी टाइम लग रहा है। नेक्स्ट गाइस इस मशीन को चलाने में मुझे बड़ी प्रॉब्लम हो रही है। मैं समझ नहीं आ रहा मैं कैसे चलाऊँ इस मशीन को। मेरी एक प्रॉब्लम है इस मशीन इन वीडियोस को बनाने में, क्योंकि आगे चल लेना क्या करिए। ये क्या है हमारे पास? सेलेक्ट। गाइस हमारे पास कोई महंगी चीज़ नहीं है, हम सिर्फ सस्ते से चीज़ से कर देंगे। गाइस आपको भी गेम खेलनी चाहिए क्योंकि बड़ी मस्त गेम है। इसमें अभी मैं इस गेम को आगे खेलूँगा तो मुझे समझ आएगी, क्योंकि अभी तो मुझे ये गेम कुछ समझ नहीं आई। तब तक के लिए बाय बाय।